दोस्तों आप हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि हाउ टू रिपेयर ए वॉलीबॉल। अपने वॉलीबॉल वॉलीबॉल के पंचर को कैसे रिमूव करते हैं, उस पंचर को कैसे फिक्स करते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वॉलीबॉल के पंचर को फिक्स करने के लिए या फिर वॉलीबॉल को रिपेयर करने के लिए जो सामान की आवश्यकता होगी वो निम्न प्रकार है। सबसे पहले हम बात करते हैं इंजेक्शन की। हमें एक इंजेक्शन की आवश्यकता होगी, एक निडल बार की, जो कि इंजेक्शन के आगे फिक्स होता है। और इसके बाद में हमें एक वॉलीबॉल पिन की आवश्यकता होगी, जिसकी सहायता से हम वॉलीबॉल के अंदर हवा को भरेंगे। हमें एक पंप की आवश्यकता होगी। और दोस्तों इस डिब्बी में है एक पौधे का लिक्विड, जिसको हम आम भाषा में बोलते हैं आक का दूध। तो इस डिब्बी में आक नाम के पौधे का रस है। और दोस्तों वॉलीबॉल के पंचर को फिक्स करने के लिए हम सबसे पहले करते हैं, जो आप ये वॉलीबॉल देख रहे हो इसमें पंचर है। आज इस वीडियो में हम इसी वॉलीबॉल के पंचर को फिक्स करेंगे, इसे रिपेयर करेंगे। तो जिस वॉलीबॉल में पंचर है उसको सही करने के लिए सबसे पहले उस वॉलीबॉल में हल्की हल्की हवा भरेंगे। आप देख सकते हो इस वॉलीबॉल में पहले से थोड़ी बहुत हवा डली हुई है। अब हम बात करते हैं इंजेक्शन की। तो इंजेक्शन को आगे से निडल बार को निकालेंगे। दोस्तों ये आक नाम के पौधे का लिक्विड है, इसको हम इंजेक्शन में फिक्स करेंगे। अब दोस्तों इंजेक्शन में जो आग के पौधे का रस हमने भरा है वो 5 ml के लगभग है। आप 5 ml के आसपास इस लिक्विड को इंजेक्शन में फिल कर सकते हो। अब हम इसके आगे निडल बार को लगाते हैं। और दोस्तों अब वॉलीबॉल के अंदर इस लिक्विड को हम फिक्स करेंगे। दोस्तों ये बहुत ही ध्यान से कीजिएगा, कहीं आपका वॉलीबॉल लीक ना हो जाए। तो दोस्तों हम धीरे धीरे इस लिक्विड को वॉलीबॉल के अंदर डाल देते हैं। दोस्तों इस आग के रस को धीरे धीरे वॉलीबॉल के अंदर हम प्रेशर के साथ में एंटर करवा देंगे। यह रस वॉलीबॉल के अंदर एंटर हो जाए तो हम इस इंजेक्शन को ध्यान पूर्वक वॉलीबॉल से बाहर निकाल लेते हैं। अब आप देख सकते हो इसके अंदर एक लिक्विड की आवाज आ रही है। अब हमें इस वॉलीबॉल के अंदर हवा को डालना है पंप की सहायता से। तो दोस्तों हम पंप की सहायता से इस वॉलीबॉल में हवा को अच्छी तरह डालते हैं। दोस्तों वॉलीबॉल में हवा डालने के बाद में हमें वॉलीबॉल को अच्छी तरह से हिलाना है, ताकि जो लिक्विड हमें वॉलीबॉल के अंदर डाला है वो वॉलीबॉल के अंदर चारों तरफ सेट हो जाए। और जिस जगह से हवा लीक हो रही है वह उस जगह पे जाके फिक्स हो जाए। तो दोस्तों 5 से 15 मिनट के लिए इस वॉलीबॉल को अच्छी तरह से हिलाना है। दोस्तों आप देख सकते हो 15 मिनट के बाद में हम इसमें चेक करते हैं कि हवा जो है अभी तक इसमें लीक नहीं हुई है। इसको प्रेशर लगा के दबाने से देख सकते हो इसमें हवा लीक नहीं हो रही है। तो दोस्तों इस माध्यम से यदि आप अपने वॉलीबॉल के पंचर को फिक्स करते हो तो 99.9% आपके वॉलीबॉल का पंचर सही हो सकता है। दोस्तों बता दूं, जो आग का रस, जिसको हम आम भाषा में आग का दूध भी बोलते हैं, इस चीज को अपने शरीर से और खासकर अपनी आंखों से दूर रखें, क्योंकि यह आपकी आंखों के लिए बड़ा ही नुकसानदेह हो सकता है। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। हेलो दोस्तों, यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करें। यदि आपको वॉलीबॉल से संबंधित कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें।
और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और दोस्तों यदि आप हमें सपोर्ट करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में जाकर हमारे इंस्टाग्राम पेज रियल फैक्ट्स 0 को फॉलो करें। थैंक यू दोस्तों।